गंगा सागर जाने के लिए हमें सबसे पहले हावड़ा रेलवे स्टेशन आना होगा। देश के किसी भी कोने से हम यहां आसानी से पहुंच सकते हैं। रेलवे स्टेशन के सटे सरकारी बस स्टैंड है। बंगाल सरकार के द्वारा यहां बसों की व्यवस्था रहती है जो हमें उचित दर पर सफर कराती है। यहां हमें लाइन में लगकर बस में चढ़ना होता है। प्रशासन की उचित व्यवस्था रहती है। बस के द्वारा हमें काकद्वीप जाना होता है जो हावड़ा से लगभग 110 किलोमीटर दूर है। बस के द्वारा 3 घंटे का समय लग जाता है। बस हमें गंगा सागर यात्रियों के समूह के पास पहुंचा देती है जो कि नदी तट पर बना होता है। यहां पर अनेकों संस्थाओं के द्वारा राहत शिविर की व्यवस्था की जाती है जहां हमें चाय, बिस्कुट, पूरी, सब्जी, चावल, दाल, खिचड़ी की निःशुल्क व्यवस्था होती है। प्रशासन के द्वारा भी पानी की व्यवस्था की जाती है। शौचालय का समुचित प्रबंध रहता है। इस जगह से हमें कुचुबेड़िया लंच के द्वारा जाना होता है। नदी में पानी का स्तर कम होने पर जहाज रोक दी जाती है। पुनः पानी का स्तर बढ़ने पर लंच चलती है। इस जगह यात्रियों को धैर्य रखने की जरूरत होती है। लाइन बहुत लंबी होती है। लगभग 4 से 5 घंटे लाइन में खड़े रहना पड़ सकता है। सभी गंगा सागर जाने वाले यात्रियों से निवेदन है कि अपने साथ छोटे बच्चे को न लावें, नहीं तो आपको उसे गोद में ले जाना पड़ेगा। साथ ही साथ बच्चों को भीड़ में परेशानी भी होगी। अपने साथ कम से कम सामान ले जाएं ताकि आपको ज्यादा परेशानी न हो। यदि आप 30-40 के ग्रुप में यात्रा करते हैं तो अपने साथ एक झंडा और रस्सी साथ लेकर आए ताकि आपका समूह आपसे न बिछड़ सके। जहाज से पार करने के बाद हम कुचुबेड़िया पहुंच जाएंगे। उस जगह प्रशासन के द्वारा बस की व्यवस्था रहती है। बस हमें गंगा सागर मेला परिसर के गेट तक छोड़ देती है। यहाँ पर संस्थाओं के द्वारा शिविर लगा होता है जहाँ हम आराम कर सकते हैं तथा भोजन पानी की भी व्यवस्था रहती है वहाँ निःशुल्क। फिर वहाँ से हम समुद्र तट तक जो लगभग 2 से 3 किलोमीटर दूर रहता है जाकर स्नान करेंगे। फिर वहाँ से कपिल मुनि के दर्शन मंदिर जाकर करेंगे। उसके बाद हम मेला परिसर में घूमकर अपने जरूरत के अनुसार प्रसाद सामग्री खरीद लेंगे। इस प्रकार हमारी गंगा सागर यात्रा पूरी होगी। तीरथ बार बार
बार। जहाँ मिली सागर से गंगा कर सौ रस्ते पार। सारे तीरथ बार बार गंगा सागर एक बार। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।